ಸರ್ಪ್ರೈಸ್ ಅಂತ ಹೇಳತ್ತಿದ್ದೆನಪ್ಪ ಇಲ್ಲಿ. ಏನು ಬೇಕಪ್ಪ ನಿನಗೆ ಸರ್ಪ್ರೈಸ್? ಭಾಳ ದಿವಸದಿಂದ ತರ್ಸಿನಿ ಅಂತ ಹೇಳತ್ತಿದ್ದಿ, ಏನದ? ಅದಂದ್ರೆ ಅದು ನ್ಯೂ ಲಾಂಚ್ ಆಗೈತಿಪ್ಪ, ಇನ್ನ ಯಾರು ತಗೊಂಡಿಲ್ಲ. ಅದಕ್ಕೆ ನಮ್ಮ ಗ್ಯಾಂಗ್ ಒಳಗೆ ನಾವೇ ಫಸ್ಟ್ ತಗೋಬೇಕಂತ ವಿಚಾರ ಇತ್ತು. ನಿನಗೆ ಸರ್ಪ್ರೈಸ್ ಬೇಕಂದ್ರೆ ನಾನು ತೋರಿಸ್ತೀನಿ, ಇಲ್ಲಂದ್ರೆ ತರ್ತೀನಿ. ಅದೇ ನೋಡಕ್ ಬಂದಿನೋ ನಾ ಈಗ, ಎಲ್ಲೈತಿ ತೋರ್ಸು. तो गाइज आप भी वेट कर रहे होंगे कि सरप्राइज क्या है, तो चलो गाइज आपको दिखाएंगे हमारा बहुत मोस्ट वेटेड सरप्राइज जो आपके सामने है। टाटा। तो गाइज ये आप देख ही ले होंगे, हम लोग ऑर्डर कर रखे हैं ऑलरेडी, क्योंकि ये स्टॉक ना ही रिलायंस में है ना ही शॉप पे आपको मिलेगा ये Insta360 RS। तो ये गाइज हमने मंगा लिया है फाइनली। तो दोस्त नहीं ಹೇಳಕತ್ತಿದಲ್ಲ ಸರ್ಪ್ರೈಸ್ ತಗೊಂಡಿದ್ದೆ, ಸರ್ಪ್ರೈಸ್ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದು ನೋಡು ದೊಡ್ಡ ಇದೆ ಗೋಪ್ರೋ ಇಲ್ಲ ಇದು Insta360 ಐತಿ, ಯಾರ ಕಡೆ ಇಲ್ಲ, ಗೋಪ್ರೋ ಎಲ್ಲರ ಕಡೆ ಇರ್ತೈತಿ, ಗೊತ್ತಾಯ್ತಲ್ಲ, ನನ್ನ ಕಡೆನೂ ಆಯ್ತು. ಇದರ ಒಳಗೆ ಏನಾಯ್ತಂದ್ರೆ ಇದರ ಒಳಗೆ 360 ಬರ್ತೈತಿ ಮತ್ತು ಗೋಪ್ರೋನು ಆಗ್ತೈತಿ. तो चलो गाइस, तो वेट नहीं करेंगे और इसका करेंगे अनबॉक्सिंग। तो गाइस जैसे आप देख रहे हो अनबॉक्सिंग हो गया है। तो Insta360 फैमिली वाले ने एक टी शर्ट दिया है जो मेरे को नहीं आता, तो ये हम लोग गिफ्ट दे देंगे कोई भी बच्चे लोग को। और बोला था आपको, तो ये है GoPro और इसके नीचे का ये है बैटरी, इसको कनेक्ट करने का है, इसको ऐसे कनेक्ट किए तो ये हो जाएगा GoPro। तो ये अपना GoPro हो गया। और फिर हमको इसके साथ दिया है Extra360, जो मैं मेन रेफरेंस दिया था इसी के लिए, जो इससे 360 होने का है, क्योंकि अभी तक 360 का वाइब देखा था, तो 2 in 1 है जैसे आप देख रहे हो। तो गाइस चलो, वैसे भी हमारा किट आ चुका है, तो कल से ब्लॉगिंग चालू करेंगे और रेगुलर रहेंगे। आपको पता है कि मैं तो रेगुलर बोलता हूँ लेकिन रेगुलर रहता नहीं हूँ। तो गाइस चलो मिलेंगे कल सुबह नए किट के साथ, नया ब्लॉगिंग। चलो गाइस। तो व्हाट्सअप गाइस, जैसे आप देख रहे हो तो हमने ले लिया था Insta360, तो उसका रिव्यू मैं दूंगा आपको लास्ट में, कैसा है कैसा नहीं है। तो गाइस चलो निकलेंगे आज का राइड, तो GoPro का 360 भी रिव्यू लेंगे और अपना GoPro का वीडियो होगा, तो लेट नहीं करेंगे और वीडियो का शुरुआत अभी करेंगे। तो चलो गाइस। तो गाइस चलते हैं, अभी ऑल सेट हो गया है अभी। चलो गाइस निकलेंगे। तो गाइस जैसे अभी हम लोग इन रेगुलर हैं यूट्यूब पे, तो आपसे हम लोग रेगुलर ही आएंगे। तो जल्दी कुछ प्लान करेंगे कहीं अच्छा सा ट्रिप के लिए। ऊपर से रेडी राइड के आ चुका है, कम से कम एक साल हो गया है जो हम लोग ने अभी तक राइड नहीं किया है। आपको मालूम है मेरी शादी के बाद अभी तक राइड नहीं किया हम लोग ने। थोड़ा अपना इंजन को गर्म करेंगे अभी। जैसे आप देख रहे हो अभी निकल चुके हैं हम लोग
और आ चुके हैं यहाँ, आप देख सकते हो। और हम लोग ने बोला था टाइम बहुत कम है, तो चलो गाइस एंगल चेंज करेंगे और यहाँ से शुरुआत करेंगे फिर दूसरा सीन। तो मज़ा लो, क्योंकि आज का डे स्पेशल है मैंने बोला था। तो चलो गाइस मिलेंगे आपको डायरेक्ट हाईवे पे। आज का रिएक्शन बढ़िया बनने वाला है। जैसे आपने पहले वीडियो को सपोर्ट किया था, उसमें फिर सपोर्ट आप लोग का कम हो गया था, तो मेरे को सेम सपोर्ट चाहिए पहले जो वीडियो को किए थे। गाइस जैसे आप देख रहे हो हम लोग जो सब आ चुके थे यहाँ पे,
तो ये रेस्टोरेंट अभी बंद है, आज हमारा बैड लक है, जो रेस्टोरेंट आज क्लोज हो रखा है। देखो आप देख सकते हो। तो इतना दूर आके फ़ायदा भी नहीं हुआ कि यहाँ तक आए और एक सस्ता नशा वाला चाय भी नहीं पी सकते। तो चलो गाइज, मिलेंगे फिर दूसरे ब्लॉग में। तो इस बार ब्लॉग इतना लेट हो गए थे कि हम लोग को, मैंने निकलने टाइम आपको पहले ही बोल दिया था कि हम लोग बहुत लेट हो चुके हैं करके, और लेट होने के कारण यहाँ पे रेस्टोरेंट जो हाईवे पे था वो भी बंद हो गया। तो फुकट में 3-4 किलोमीटर आया जो वेस्ट हो गया। तो चलो गाइज, नाराज़ मत हो, नेक्स्ट ब्लॉग में इससे अच्छा बनाएंगे, क्योंकि अभी हम लोग रेगुलर रहेंगे, डेली संडे ब्लॉग आएगा। उसके बाद बीच में ट्रिप्स भी हो गए। तो जैसे आप पहले जो सपोर्ट करते थे उससे डबल सपोर्ट आपका चाहिए, तो हम भी फिर जो भी हमारा इंडिया ट्रिप है वो जल्दी मार सके। तो गाइस चलो चलेंगे, अभी बहुत टाइम हो गया। तो गाइस फाइनली शाम हो ही गया। तो आज का ब्लॉग मेरे को भी इतना अच्छा नहीं लगा, क्योंकि शेर बनो, जवाब दो। ना शेर बन सको तो शेयर करो, दबा के शेयर करो। Big thank you for being here. बहुत बहुत धन्यवाद